अब तू जैसी है मैं वैसी ही रखूं, तेरे तगड़ी साथ फेरा ली ते अपना बना लूं, तेरी माया रखूं साथ मैं देवी बतौलूं, तेरी रोज पूजा करी ते मैं भेंट चढ़ा लूं। मैं अपने प्यार की मैं लिख दूं ये कहानियां हजार, हमने दिल में कहा था तुम तो जा बैठे बाजार, जो इज्जत तुमको हमने इतने सालों में दी है, तुमने एक पल ना सोचा तुम वो बेच आए यार। दूरियां मिली है तभी मजबूरियां बड़ी